Good morning, Father. Good morning. Yeah, Mrs. Upadhyay. Hello, Mr. Narang. I was in fact seeing your daughter's performance today. I'm very impressed because she's extremely talented. And in fact, I was also seeing her past study records and her extracurriculars. She's fantastic. And to sum it up, I would suggest and I would say very strongly that, you know, these kind of very bright students are welcome to our school. So please give her the application form. Oi, tera naam kya hai? Oi, tera ghar kahan hai? Wo jo bada wala park hai na, uske piche. Do kyun puche? Ek din main tere ghar baar aag lekar aaunga. I have gone through your child's performance. And there's no doubting this, that he's very good at studies. But there's this notorious side to him, which I'm sure you know of him. The whole day when he was here, the teachers complained that he was up to some of the other pranks. He was extremely rowdy with the other kids. And I'm sorry, I would not be able to entertain this kind of a rough behavior. And when it comes to the, you know, other kids, he'll not be able to mingle. So I'm sorry, I'll not be able to give you the admissions. Hello? Hello? Am I talking to Poonam Upadhyay? Yeah. Yeah, hi. This is Akshay Narang from Delhi. I got your number from secondmarriage.com where I've put up a profile of Mr. Sunil Narang, my father. Yeah. Oh, I'm so sorry. Actually, I've also put up a profile there of Ms. Shoma Upadhyay. Yeah, my mother. Oh, okay. For a moment, I thought, how come such a young voice? So, can you tell me something about your mom? I mean, I'll definitely see her profile, but, you know... Yeah, sure. She's divorced, so it's just the two of us. Oh, I'm sorry. No, that's okay. It's been 20 years now. Aur tab se to hum dono ne mere dad ko dekha bhi nahi hai. So it's okay. Par abhi mamma ki wish hai ki meri shaadi ho jaye because I'm 25. But the thing is, I can't get married leaving her all alone, you know. So is she doing something like a job or... No, actually, she used to work in a bank. But 3 years ago, I made her leave the job, you know. Once I started earning, I thought she should stay at home and rest a bit. Great. So you guys vegetarian? No, mamma to loves fish, thanks to her Bengali roots. Lekin aajkal utna kha nahi paati hai. Actually, mere karan, I'm a vegetarian. You can say an animal lover. Oh man, complete reversal here. Yahan pe papa vegetarian hai aur main non-vegetarian. So can you tell me more about him? Profile to maine dekha tha and I quite liked it actually. But you know... Yeah, sure. I mean, as you must have read, he's a widower. Mummy ki death ko 22 saal ho gaye. I'm so sorry. Papa ki government job hai, water department mein. But you know what? He's also a fantastic cook. Oh, lovely. Yeah, mainly unka routine simple hai. Matlab, subah 10 baje office jana, shaam ko 6:30 baje wapas aana. Apne hobbies ke liye time mil jata hai bas. Yeah. But don't be surprised. Just like your mom, my father's completely half of my life. Ab paisa waisa kamane lage aur time pe shaadi kar lo yaar, settle ho jao and blah blah, all that stuff, you know. By the way, Akshay, what do you do? I'm working with Mehta Infotech Gurgaon as a software developer. Oh, IT guy, I see. What do you do? I'm a textile designer at Zari Jaipur. Hey Akshay, boss ne bulaya 10 minute mein, chal jaldi aaja. Sure, okay. By the way, we have to get back to work. What say, shall we meet sometime? Yeah, sure, why not? You have my number, right? So give me a call anytime you're in Jaipur. You know, it's not a problem, it's a concern really. Kal ko mama ko ek conservative Bengali family dekhkar meri shaadi kar degi. For all you know, I'll be happy with a
boring husband, a couple of kids. But what about her, you know? I mean, bachcho ki shaadi hone se apni zindagi thodi na khatam ho jati hai, nahi? So I'm really, really worried about her, you know? Can't really trust my relatives with her. I just think she needs a partner at this stage in life. Hmm. Same here. In fact, I might just move to California by end of this year for a job. Papa kehte hai ki he wants to stay in Delhi and he can manage all by himself. But I seriously think he misses that part of life. A companion? Aisa to we both sit together and have a drink and have fun. But it's like, I'm sure he just won't accept this. And 6 or 7 years down the line, meri family hogi, bachche honge. To unke liye bhi to koi hona chahiye na. By the way, my papa is very handsome. I know, I saw his pictures. My mother too is gorgeous, you know. Oh. Like, you can see me. I'm sure. Hey, but if you send the pictures, huh? I will. I mean, good that we met today. And luckily, conference ka call Jaipur se aaya tha. I just love coming here. It's a beautiful atmosphere. I know. Jaipur is any day better than Delhi, huh? Hey, by the way. अगर पापा से मिलना है तो दिल्ली आना पड़ेगा। This week I have a major assignment coming up. Next week might be possible. Yeah. In fact, मुझे भी एक हफ्ता लग जाएगा उनको कन्विंस करने में। So he doesn't know. Huh? Well, does your mom know? Yeah, we know. Convincing her will be the biggest challenge ever. You know, that makes us sailing in the same boat. In fact. मुझे तो लगता है कि ये पूरी शादी हम दोनों के लिए बहुत बड़ी चैलेंज होने वाली है। Let's see. Okay. Got to go. Got a bus to catch. So, carry with your mom and मैं घर जाकर अपने पूज्य पिताजी को सरप्राइज देता हूँ। All the best and do well, please. So, see you soon in Delhi. See you. I'll see you. Yeah. Okay. So, shall I take a leave? I'll also go. Okay. Come. Nice meeting you, Poonam. Very, very nice meeting you, Akshay. Same here. Good luck. Well. Come. Let's go. हेलो जी, क्या नाम बताया आपने? सेकंड पागल हो गई है क्या? मैरिज स्माइल नो मम्मा फोटो भी है सुबह से खाली आज मेरी फोटोग्राफ लेती जा रही है ये secondmarriage.com क्या है आपकी स्माइल इतनी गजब की है ना कि कोई भी देखकर फिदा हो जाएगा ये एक वेबसाइट है जहाँ डिवोर्सेस और विडोज की दूसरी शादी होती है तूने कहीं फिर से तो वो अपना तमाशा नहीं शुरू कर दिया ना तू अब मुझे बताए बगैर कुछ भी ड्रामा करेगा देखो दिल्ली वाले नारंग सर हाँ शुमोपति पेरेंट्स बंगाली है बट बॉर्न ब्रॉट अप इन जयपुर पूनम मैं नहीं मिलूंगी बोला ना प्लीज काम वो किया करो जो अच्छा लगे समझा तू ही तोर काज को तूने मेरी पिक्चर सीधा उधर मेल तो नहीं की ना मम्मा द नारंग्स लव्ड योर पिक्चर्स अक्षय हैव यू गॉन मैड और व्हाट तेरा दिमाग खराब हो गया पूनम योर वुड बी वाइफ इज कमिंग नेक्स्ट वीक मैंने एक फ्रेंड से भी बात कर ली है दिल्ली के लिए गाड़ी भी अरेंज हो गई है लुक आई एम नॉट गोइंग टू एंटरटेन एनीवन मैं नहीं जाऊंगी पूनम पापा एक बार मिल तो लो मम्मा मिलकर वापस आ जाना यार डिसाइड तो आप ही करोगे मेरी उम्र नहीं है इन सब बातों की क्या लगता है तुझे मैं 25 साल की लड़की हूँ क्या हाँ तो कहाँ लिखा है कॉन्स्टिट्यूशन में दैट ओनली यंग पीपल कैन मैरी मम्मा एवरीबॉडी नीड्स अ कंपेनियन ओके बट वी लिव इन अ सोसाइटी ना और लोग क्या कहेंगे पापा लेट्स नॉट गिव अ फक टू दीस एसोल्स मम्मी ये सो कॉल्ड सोसाइटी तब कहां थी जब डिवोर्स के 20 साल बाद हम अकेले सरवाइव करते रहे हां सोसाइटी मैटर्स लेकिन बेटा रहना तो हमें इसी समाज में है ना व्हाट मैटर्स इज आवर ओन लाइफ मम्मा आजकल ना कोई किसी के साथ नहीं रहता है आई एम नॉट इनटू इट क्यों सोचे हम किसी के बारे में पापा एक बार मिलने में क्या बुराई है पूनम नहीं जो मर्जी आए कर मम्मा कोई खा नहीं जाएगा ना आपको एक बार मिल तो लो पापा यू रॉक देख मैंने तेरी एक बार जिद मान ली है इसके आगे मुझसे कोई उम्मीद मत रखना अपने आप गाड़ी भी बुक कर ले और मुझको पता है लव यू मामा थैंक यू चल बे थैंक यू मामा
सलासना इधर या उधर कहीं पे तो जा दिल चला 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 दिल चला चला बड़ा है ये मन चला आप आगे से राइट टर्न ले लीजिए यहाँ से राइट बोला ना उसने एक बार अक्षय से पूछ लेते अक्षय या वी जस्ट रीचिंग वी आर इन फ्रंट ऑफ 3122 ओके ओके आई एम कमिंग पापा वो नीचे आ गए मैं लेके आता हूँ हाँ भैया बस बस हाँ हाँ यहीं पे अक्षय या आई फाउंड इट या ओके ओके मम्मा चलो Yeah. Okay. You coming down? Okay. Mama, chalo na. Mera bahut nervousness ho rahi hai. I hope yahan tak pahunchne mein koi problem to nahi hui. Hello. Hello. My papa. Poonam. Hi. Hello. My mother. Namaste. Sorry, papa subah se thoda sharma rahe. Are you just like my mother subah se? Please come in. Aaiye, please. Come. Please. Ye lijiye. Poonam water? Yeah, sure. Thanks. Aap log ne लंच कर लिया जी आई सपोज आज हमें लंच आप ही के साथ लेना था ऑफ कोर्स ही नोस
वैसे खाना इन्होंने बनाया है। ओह स्वीट। हाँ बस थोड़ा सूप गरम करना रह गया है, मैं अभी करके। अरे नहीं नहीं, आप यही रहो, ओके? I'll go and warm it up. आप बस बैठ के बात कीजिए। पूनम, do you want to help me in the kitchen? Yeah, why not? Yeah, sure. Yeah, Poonam. आप प्रॉपर जयपुर से ही हैं? जी। आप दिल्ली से? जी नहीं, एक्चुअली हम भी जयपुर से ही हैं। वो तो यहाँ जॉब लग गए इसलिए यहाँ पे आ गए। तो 18-20 साल से यहीं पे हैं। पूनम ने इतनी जिद की तो आना ही पड़ा। क्यों, आपको इस मैरिज से कोई एतराज है? सुनील जी, इस उम्र में शादी वगैरह? जी एक्चुअली अभी तुम्हारे बच्चों की उम्र है शादी करने की। हाँ वही तो, मैंने पूनम को बहुत समझाने की कोशिश की पर माने तब ना। वैसे शोमा जी, मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप और पूनम हमारे यहाँ पे आए। दरअसल इस घर में आखिरी कोई गेस्ट कब आया था याद ही नहीं पड़ता। रिश्तेदारों को आए हुए भी कई साल हो गए हैं, बस वो अक्षय के फ्रेंड आ जाते हैं कभी कभी बस। इनफैक्ट अगर आप मुझसे पूछें तो मुझे भी दिल्ली आते वक्त बहुत अजीब सा लग रहा था। सारे रास्ते समझ ही नहीं आ रहा था कि मैं आपसे बात भी कर पाऊंगी या नहीं। नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, वैसे मेरी हालत भी कुछ आप जैसी है। शायद इसीलिए लगता है कि मैं आपसे खुल के बात कर पा रही हूँ। अक्षय बता रहा था कि आपका और आपके हस्बैंड के बीच में डिवोर्स हो गया था कई साल पहले, कोई खास वजह? खास वजह क्या हो सकती है? शादी के एक साल बाद मुझे पता चला कि कमल की एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप थी, तो बस। आई एम सॉरी। नहीं, इट्स ऑल राइट। वैसे पूनम कह रही थी कि आपकी वाइफ की एक्सीडेंटल डेथ हुई। इट वाज अ कार एक्सीडेंट। क्या नाम था उनका? आरती नारंग। अरे आप कुछ लेते क्यों नहीं है? प्लीज प्लीज लीजिए। हाँ, बस लेते, आपने भी तो नहीं लिया कुछ। ओके ओके ओके, टाइम्स अप। हाँ तो मिस्टर सुनील नारंग, आपको लड़की कैसी लगी? शोमा आंटी। अच्छा, इनकी स्माइल देखकर तो लग रहा है तुम्हें शोमा आंटी नहीं कुछ और ही कहना पड़ेगा। तो मैं ये समझूं कि मम्मी पसंद आई? अक्षय बिहेव योरसेल्फ। अच्छा नारंग सर, इसको छोड़िए, मुझे बताइए, हाउ इज माय मॉम? व्हाट शुड आई से, शी इज अ वंडरफुल एंड वार्म पर्सन। आई एम डन, ओवर टू यू। ओके, तो आप बताइए मेरे पापा यानी मिस्टर सुनील नारंग आपको कैसे लगे? Oh, I think I've got my answer. I think we should congratulate each other. One final verification. Miss Shoma Upadhyay, do you accept Mr. Sunil Narang, father of Mr. Akshay Narang, as your beloved husband? Yes, she does. Wow! Okay, Mr. Sunil Narang, do you take Miss Shoma Upadhyay, mother of Poonam Upadhyay, as your beloved wife? Tell me. Yes, he does! Yay! Great. Okay, that calls for a treat. Wow. Achha, mere paas champagne to nahi hai. So we are using Vasant Kunj ke public department ka crystal clear water as a toast. Okay, Papa, ye lo apna glass. Mama, this is your glass. So cheers to secondmarriage.com. Cheers! Yo! ओए सुना तूने अक्षय का फेसबुक स्टेटस देखा? शोमा आंटी की शादी हो रही है। अरे उसके बाप की शादी है यार। आई डोंट थिंक सो पूनम का रिप्लेसमेंट कोई इजीली ले पाएगा। मुझे शोमा दी से इस उम्र में ये उम्मीद नहीं थी। नहीं वो वेडिंग तो थोड़ा प्राइवेट सा होगा। क्या आग लगी थी शोमा दीदी को, आखिर चढ़ी है सच में। हैट्स ऑफ टू अक्षय यार। मैं देखता हूँ कि आज कल इस दुनिया में इतनी बेहूदगी भरी पड़ी। साली तू अब बता रही है, मुंबई थी तो क्या मर गई थी? क्या लगता है
दिल्ली जाके नए घर में एडजस्ट कर पाएगी? हाँ, वो अक्षय ने मुझे बोला था कि उसे अभी एक नया फ्लैट चाहिए। अपनी जवान बेटी को घर में बिठाकर खुद की शादी का रिसेप्शन दे रही है। कोई दिल्ली से है? पेरेंट्स अगर अपनी लाइफ मस्ती से जिए ना, सारी प्रॉब्लम से सॉल्व हो जाए। उनका कोई बेटा भी है पूनम के जितना? कुछ नहीं यार, बुढ़ापे में आयशा है और क्या। आई मीन नया घर, नया बाप, नया भाई, इट्स गोइंग टू बी डिफिकल्ट। देखो जरा कौन जाएगा ऐसे में। पूनम, तू और तेरे नखरे या व्हाटएवर, प्लीज बता तो देती यार एक बार मुझे। यू गाइस डू योर वर्क, इस पे ध्यान मत दो। सबको मानो, केवल अपना ही अपना सुख दिखाई पड़ता है बस। बेटा तू मिल मुझे। I am gonna screw you so bad that you will run singing grass. लेकिन एक बात जो गांठ बांधने वाली है वो ये कि ऐसा खोखला सुख ज्यादा दिन तक नहीं टिक सकता। हाँ बेटा, आप दोनों बैठिए, आप दोनों को साइन करने पड़ेंगे। नहीं जी बाप, शादी हमारी नहीं है, शादी इनकी है। इनकी शादी है तो फिर आप? जी मैं अक्षय इनका बेटा, और ये पूनम इनकी बेटी, और ये मेरा दोस्त अर्णव है। और आपको एक दूसरे के साथ शादी करनी है जी? बहुत बढ़िया। ये बच्चे हैं तो इसका मतलब है कि आपकी पहले भी शादी हो चुकी होगी। जी मेरे वाइफ की डेथ हो चुकी है कई साल पहले, और इनका डिवोर्स हो चुका है कई साल पहले। हाँ जी करो जी, आप भी कर लो शादी, हमारे लिए कौन सी नई बात है जी। आओ जी बैठो जी, आप बैठो ना, दुल्हाते दुल्हन। आओ जी आप ऐथे, यहाँ ये ले जी, साइन कर लो ऐथे। वो ऐसे ही काम होते रहने चाहिए जी। वैसे आजकल उम्र का लिहाज कौन करता है जी, आप भी करो जी। लो जी हो गई शादी। सर ये मिठाई खा लीजिएगा। कोई बात नहीं है जी, मिठाई शिठाई तो हम किसी अच्छे मौके पर ही खाते हैं। चले ब्रोकर वेट कर रहा होगा, ट्रैफिक बढ़ जाएगा, चलो। हाँ हाँ चलते। लो जी इसको फाइल कर दो। घोर कलयुग है भैया। कलयुग में इससे अच्छा 3BHK आपको, इससे अच्छा 3BHK पूरे गुड़गांव में देखने को नहीं मिलेगा। अक्षय जी। हाँ जी। आइए मैं आपको इसकी खूबियां गिनाता हूँ। चलिए। ये देखिए ईस्ट फेसिंग विंडो, सूरज की पहली किरण इसी मकान में आती है, और जिस मकान में सूरज की पहली किरण आए समझो सुख समृद्धि आ गई, बीमारी रुकती नहीं। और इधर आइए साउथ फेसिंग बालकनी। वाह ये तो बढ़िया है जी। वाव वाव, ये खूबसूरत गांव की बात ही कुछ और है। देखिए साहब वास्तु के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर। आंटी जी आप अपना पूजा घर यहाँ बना सकती हैं, और ये है खूबसूरत बालकनी, यहाँ चाय पीने की मस्ती ही कुछ और है, और साथ में गर्मा गर्म पकौड़े। अच्छा जी आइए, आप तो यहीं अटक कर रह गए, आपको इससे भी लाजवाब चीज दिखाते हैं। जी जरूर। अरे वाह क्या बात है, ये तो बड़ा स्पेशल है। आप इंडोर गेम प्ले कीजिए कबड्डी खेलिए। अक्षय जी आपको मैं दिखाता हूँ मास्टर बेडरूम और ये बेडरूम। क्यों ये देखिए लेट अटैच बाथ, मेरी बालकनी, ये तो स्पेशल है। अच्छा बालकनी भी है। आप तो यस कीजिए, फिर रेट वेट तो ऊपर नीचे करते रहेंगे। हाँ ऑनलाइन इंटरनेट गैस कनेक्शन सब 3 दिन के अंदर अंदर। अंकल जी बड़ी लकी फैमिली है आपकी, वरना आज के टाइम में और यहाँ ऐसा फ्लैट फर्स्ट टाइम लेना शाहजहां के बस की बात भी नहीं है। अरे अंकल आप जिस तरह से बेच रहे हो ना, शाहजहां के अकबर बादशाह भी खरीद लेंगे। बस सेल्समैनशिप का जमाना है, कुछ करना ही पड़ता है। सही बात है। आप तो गृह प्रवेश कब करेंगे बता दीजिएगा। ये लीजिए, पार्टी वार्टी का अरेंजमेंट भी करवा दूंगा, छोटे भाई की कंपनी है। अंकल गृह प्रवेश नहीं बल्कि शादी की रिसेप्शन करनी है, वो भी लगभग हफ्ते भर में। शादी शादी? मैं तो सोच रहा था आपकी सिस्टर है। सर जी ये सिस्टर है नहीं, अभी हो जाएंगी। हो जाएंगी? हाँ जी, शादी इनकी और इनकी है। हाँ, आप इनकी है। आप ये बताइए कि जैसा हम चाहें एग्जैक्टली वैसा डेकोरेशन हो जाएगा? हाँ पक्का हो जाएगा, आप तो एस्टिमेट दीजिए, हो जाएगा पक्का ना। हाँ वेट अ सेकंड, मम्मा इधर आओ, आओ इधर आओ, डैड आइए, कम स्टैंड अप, परफेक्ट, यू कम हियर, कम कम। क्या कर रही हो तुम? लुक एट देम, क्लोज योर आइज नाउ। व्हाई? आंखें बंद करो ना, ओहो बंद करो आंखें, एंड नाउ ओपन।
मैं बालम वही लूंगी जो हो पैसों वाला, मैं बालम वही लूंगी जो हो पैसों वाला। मैं धोती वाला नहीं लूंगी, मैं कुर्ते वाला नहीं लूंगी, मैं धोती वाला नहीं लूंगी, मैं कुर्ते वाला नहीं लूंगी, मैं बालम वही लूंगी जो हो सूट बूट वाला, मैं बालम वही लूंगी जो हो सूट बूट वाला। मैं डॉक्टर बालम नहीं लूंगी, इंजीनियर बालम नहीं लूंगी, मैं डॉक्टर बालम नहीं लूंगी, इंजीनियर बालम नहीं लूंगी, मैं बालम वही लूंगी जो हो आईपीओ वाला, मैं बालम वही लूंगी जो हो आईपीओ वाला। Hi, this is Trina and I want to congratulate Uncle and Auntie for fucking amazing decision. It's time for ring ceremony. के है कमली की तार, दिल लड़ा के कमली की तार, मैनू किश्क दस पा दिता, हसते पैने सारे लोकी सब कहंदे तू रोग है दिता, मेरा यार मना लो कोई मशवरा हुन दस दो कोई, नच नच यार मनाउना पैगा, मैं ता कंजरिया नी मैं कमली मेरे रांझे दा, करदा कमली हर सुर उस दा, इस मर्ज दा दारू ना दिसदा, मैं उचियां नाल संग लाया, नैना बेपरवाह दे नाल लड़ाया, बरे बाजार दे विच रोला है पाया, हर दर्दा कुट्टा बनकाया, मैं ता झल्लिया नी मैं कमलिया। मम्मा यहाँ क्या कर रहे हो, अंदर जाओ। मैं तेरे पास सो जाती हूँ ना। क्या सुनील जी अंदर आराम कर लेंगे? What do you mean by सुनील जी? He's your husband now. Mama, please don't be embarrassing, okay? Mama, it's your first night. Please go in. Please. Poonam, sunna. Mama, he's your husband. Please go in. What are you talking about? Just go in. It's okay, Mama. What's wrong with you? Poonam. Mama, वापस मत आना, ठीक है? कुछ नहीं होगा, Mama. Just go.
यार बच्चे भी इतना नहीं शर्माते इनके जैसे। टायर्ड? आप थक गई होंगी? नहीं, ऐसा तो होता ही रहता है। या मैन, इट वाज वेरी टायरिंग। वैसे भी कौन सा हर रोज माँ बाप की शादी होती है। जाओ सो जाओ। वैसे आप रोज कितने बजे सोती हैं? इसी वक्त सो जाती हूँ। हाँ जाऊंगी थोड़ी देर में। अच्छा है, मैं भी लगभग रोज इसी वक्त सोता हूँ, बस वो आज थोड़ा लेट हो गया इसलिए नींद चली गई। आप कुछ लेंगी? चाय, कॉफी, दूध? नहीं, दूध क्यों, वैसे भी अब तो सोने का वक्त है। वैसे अगर आपको जागना है तो मैं पूनम के कमरे में चली जाती हूँ। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, आप कहें तो मैं अक्षय के रूम में चला जाता हूँ। नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं है। ये दोनों बिस्तरों को अलग कर लें, थोड़ा कंफर्टेबल हो जाएगा। जी। What are they doing? Gosh. I think I'll go sleep. जाओ जाओ। और कल कहना कि मैंने कुछ नहीं सुना। Good night. Good night. लाइट ऑफ कर दूं? नहीं, नाइट लैंप जलने दीजिए। Morning. Morning. So you're the early bird, huh? So the new couple's still in bed? In their own beds, actually. Kya? Matlab, they have a long way to go. Jaake check karo unka bedroom. Pata chal jayega. Shit, yaar. इन दोनों को लाइन पे लाना पड़ेगा। पूनम उपाध्याय, कुछ सोचो। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग पापा। गुड मॉर्निंग पापा। पापा, आई एम लीविंग फॉर ऑफिस, ओके? अभी तो सिर्फ 8:30 बजे। पापा, आई टू ड्रॉप पूनम एट सेक्टर 15, उसका इंटरव्यू है। ओह, 3 साल बाद पहला इंटरव्यू है, आई डोंट स्क्रू इट अप। विश यू गुड लक। थैंक यू। पापा, कोई मिलने के लिए आने वाला है कुक के लिए, सो आप देख लेना, ठीक है? मैं निकलता हूँ। बाय मम्मा। पूनम, लेट्स गो। यप। बाय डैड। बाय बाय बेटा। बाय मम्मा। बाय बेटा। ऑल द बेस्ट। जी नमस्ते। हाँ जी, बोलिए। जी वो खाना बनाने के लिए बुलाए थे। अच्छा अच्छा अच्छा, आओ आओ आओ, अंदर आओ। तो अरे अरे, रेंदो, क्या नाम बताया तुमने अपना? जी बिहारी। जी बांके बिहारी। अच्छा, बांके बिहारी। जी। तो बिहारी, क्या क्या काम करते हो तुम? जी कमाल करते हैं। जी कमाल करते जी, हो? रसोई, साफ सफाई, बर्तन, कपड़ा, वैक्यूम क्लीनर, अंदर बाहर गाड़ी धुलाई, सारा कुछ। तो आप नॉनवेज पकाना जानते हो? वेज भी जानते हैं जी, हर तरह की रसोई बनाई, मच्छी, मुर्गा, बकरा। दीदी गेट खोली। हाँ जी। साहब घर के काम के लिए आई, गार्ड बुलाई मुझे। क्या नाम है आपका? मेरा नाम फुलोवर, मिर्जोराम से आई। क्या क्या नाम है? फुलोवर? नहीं साहब, वो फूल होती है ना, पेड़ से गिरती है, खुशबू आती है, फुलोवर। फ्लावर? अच्छा, फ्लावर। जी
दीदी समझी। तो फ्लावर जी, हमने तो लड़का रख लिया है, आप रहने दो। चल जाए यहाँ से, सराय है क्या? बिहारी, मैं बात कर रहा हूँ ना, फिर कभी, ठीक है? अच्छा रुको, रो क्यों रही हो तुम? दोनों को रख लिया मतलब? बेटा वो लड़की बहुत परेशान है। परेशान है तो हम क्या करें? बेटा थोड़ी साफ सफाई कर देगी, अगर पसंद नहीं आई तो फिर महीने भर बाद मना कर देंगे। वैसे ये बिहारी कैसा लगा? अक्षय, हाउ इज द चिकन? नाइस पापा, वेरी गुड। शोमा जी, फिश? बहुत अच्छी बनाई है। तो फाइनल कर देते हैं? डन। ठीक है फिर। पापा, आप भी तो नॉनवेज बनाते थे ना? ऑसम बनाते थे, पर अब ना बनाते हैं ना खाते हैं। बट पापा, आई विल डू एनीथिंग फॉर दैट टेस्ट, सीरियसली। वो पहले बनाता था, अब तो धीरे धीरे मन से उतर ही गया। क्योंकि मम्मी नहीं खाती थी इसलिए। ओ, पर अच्छा है कि नहीं खाते। नॉनवेज इज सो क्रूअल, घर पे आना ही नहीं चाहिए। हेलो, आई एम स्टिल पेइंग द इंस्टॉलमेंट ऑफ द फ्लैट, नॉनवेज तो आएगा ही। अच्छा, मुझे भी ना आज नौकरी मिल गई है, इसका इंस्टॉलमेंट मैं भी भरूंगी। कभी कभी तो बन ही सकता है ना। हाँ? क्यों अक्षय? राइट मम्मा, कभी कभी हो या हर रोज, आई एम नॉट इनटू इट। आई एम सो हैप्पी डैड इज ऑन माय साइड। बट मॉम इज ऑन माय साइड। यस अ फैनी। आर यू मैड अबाउट? मैड अबाउट? कहा है? आदमी नहीं देखे होगा पहले? गेट खोल के खड़ी हुई गई। और ये कहा है? कितनी बारी कहा है कि पोछा बीच में मत ही छोटा कर। काम करती कम है, दिखाई ज्यादा। उठाई यहां से। पता नहीं सबको दिल्ली में ही आके काय मरना होता है। बिहारी जी, मम्मी जी, बेबी कौन मिला जी? ए, ज्यादा खुद का होशियार मत ही समझा कर, हम सब जानते हैं। कैसे मम्मी जी और सर जी को बहला के रखियो अपनी चिंकी आंखों से, पर यहाँ तो हर एक ना चले। हम कही ज्यादा दिन टिकबे का नहीं तू यहाँ। हे, ये काय खोली? पानी। तो हमसे मांगना पानी? आओ फुलवा रानी, नमस्कार। कहा के एक ठो बिहारी से काम था, ऊपर ही है का? यहाँ है हम। का बात हुई रही? बात का हुई भाई, एक बात बताओ, ये दूजा बिल्डिंग में 3 ठो फ्लैट खाली बा, तू हमें बताई भी नहीं, साला झक मार के हम इधर आई। अरे तो हमका का पता कब कौन तो मकान खाली होए? हम अपना काम करी कि तुहा चाकरी से। चूतिया नंदन, अबहू तुम करो ई जूता घिसाई और हम करबे हमारा काम अपने हाथ से। हम यहाँ यहाँ ही रहे कल से। हम हेलो, हाउ इज द रोलिंग? गुड गुड, अभी अभी कुछ डिजाइन सैंपल्स खत्म किया, ऑल वेल। वो आज भी घूर रहा था क्या? नहीं नहीं, तुम्हारी एक फोन कॉल ने उसकी भैंटी बजा दी। मैं तो और भी बहुत कुछ कर देता साले का। अच्छा बताओ, इवनिंग 6:30 ओके? आई गेस सो। अच्छा सुनो ना, मैं ना मॉम डैड के बारे में सोच रही थी यार, उनका कुछ करना पड़ेगा। कल से ना वैलेंटाइन वीक शुरू हो रहा है, कुछ करे क्या? मूंगफली खाएगी? अरे खाएगी। दुई तीन बस। ससुर एक जरूर फोन आ रहा।
घंटी नहीं बज रही है कार। सुन, पानी नहीं पीना खाके, खांसी हो जाएगी। मिलते हैं शाम को। हेलो हेलो हेलो, अरे बोला। हाँ, नेटवर्क नहीं आ रहा था। अरे हाँ, तार जोड़ने की कोशिश कर रही। हाय हाय, कैसा था आपका दिन? बहुत अच्छा। ये मैं थोड़े ड्रिंक्स लेके आया था। मैंने सोचा कि मैं और अक्षय थोड़ा ड्रिंक्स भी लेंगे। वैसे अक्सर हम लोग पी लिया करते हैं, लेकिन पिछले दो हफ्ते से पी नहीं है। इसे फ्रिज में रखवा देंगी? जी। बिहारी? जी मम्मी जी। बिहारी, इसको फ्रिज में रख दो, अच्छे से नीचे की तरफ रख दो। सुनील जी, मेरे नॉवेल का बहुत इंटरेस्टिंग चंक चल रहा है। मैं पढ़ लूं? ओ प्लीज प्लीज। थैंक यू। ये फ्लावर क्या कर रही है यहाँ पे अभी तक? सर जी, मम्मी जी कहे कि हाथ बटा दे, तो हम कर रहे हैं। खाना तैयार कर दिए। एक काम करो, फ्लावर को जाने दो। फ्लावर तुम जाओ। तू जा, हम कर दे। जी। एक काम कर बिहारी। जी सर जी। तू भी रहने दे ये सब, कल कर लेना, ठीक है? हम कर दे सर, अभी 2 मिनट में। तू बाद में कर लेना, अभी चल। सर जी, 2 प्लेट बची हैं, हम कर दें अभी। कल कर देना, अभी चल। सर जी, भेज बिरयानी बनाए हम, चटनी के साथ खा लेना आप। अच्छा ठीक है, ठीक है जी। वो खरबूजा काट के रख दिए हैं। बिहारी तू जा। दोस्त है। थैंक यू। वो ऑफिस में किसी ने बताया कि आज रोज डे है, तो मैंने सोचा फिर व्हाई नॉट। वैसे हमारे जमाने में ये सब कहाँ होता था। वेरी नाइस। हेलो। हाय डैड, हाउ आर यू? I'm fine. Come, come. इतना सन्नाटा क्यों है भाई? क्या हो रहा है? क्या पक रहा है? क्या है वहाँ? कुछ नहीं बेटा। दिखाओ क्या? कुछ कुछ भी नहीं है बेटा। ऐसे क्यों बिहेव कर रहे हो? दिखाओ। दिखाओ दिखाओ। What is this? Oh, roses. Oh. Papa. आपने दिया? होती थी तुमसे दिल की बात तो मगर ख्वाबों में ही, होती थी रोज ही रात तो मगर ऐसी नहीं। तेरे मेरे दिल में कहीं छिपी जो आस है, पूछती नहीं दूर से कैसी प्यास है। यूं तो मैं पीता था तेरी आँखों से रोज ही, यूं तो मैं पीता था तेरी
से रोज ही हुई नहीं बरसात ये। जाना नहीं मुझे No, I don't want to talk to you. Not even messages, okay? No. Kautuk, listen, please, I'm just... Kautuk, I'll talk to you later. I'll talk to you later. So what's the story? College time romance. दो एक साल चला. योगा क्लासेस में मिले थे. शुरू शुरू में बातें, फिर दोस्ती. वही नॉर्मल घूमना फिरना, डेटिंग वेटिंग. वही नॉर्मल गाइड. Not much of a story there. Sorry, continue. अच्छा, सिर्फ मैं ही हूँ? तुम बताओ किसके मैसेजेस आ रहे हैं? निकिता जायसवाल के, जिसके साथ कमिटेड थे. सॉरी, फेसबुक पे तुम्हारे टाइमलाइन पे देखा था. चलो कहानी सुनो. नथिंग मच, सिमिलर स्टोरी. 3 साल पहले मिले थे जिम में. फिर पता चलता है कि शी वाज इन द सेम ऑफिस. फकिंग कोइंसिडेंस. बस सिली कमिटमेंट्स, बोरिंग कोर्टशिप पीरियड, जस्ट सम ऑफिस रोमांस. दैट्स इट. What? तेरे ख्याल है मेरी आरज़ू में घुले, छुके उछलते हैं उंगली पे जैसे बुलबुले. वैलेंटाइन मतलब एक ऐसा हमदम जो जिंदगी में प्यार का एहसास जगाता है और उसे बरकरार भी रखता है. आज वैलेंटाइंस डे के इस बेहद खास मौके पे पेश है एक बेहद खास गीत. Good morning. Good morning. So, neend puri hui? Superb. Good. Mast song hai na? Mom dad hote to mood mein aa jate. So, what do you say? Raat ko dinner ko chale? Na re, aaj ke din itna cheap crowd hota hai bahar. I'll just stay home. Bhaiya ji, aaj mummy ji aur sir ji kahan chale gaye? Subah subah hai. शोमा जी, यूँ तो अक्षय की जिद तो है पर गलत भी नहीं है. अब आप कहाँ निकल पाती हैं यूँ तो? वो तो ठीक है सुनील जी, लेकिन सारी रात की बात है. अरे शोमा जी, बच्चे बड़े हो गए हैं, संभाल लेंगे अपने आप को. तितली कोई हथेली पर बैठी है बेखबर, यूँ तो वो उड़ती थी मेरे करीब से रोज ही. यूं तो वो उड़ती थी मेरे करीब से रोज ही. Looks like a nice face. आई नहीं मेरे हाथ वो पहले कभी. जाना नहीं मुझे कहीं आ.
आज की। हेलो, हाय, कैसी हो? लंच किया? नहीं नहीं, क्यों? नो मूड फॉर लंच टुडे। पता है आज सिर्फ चॉकलेट खाने का मन है और मैंने सुबह से ना 5-7 खा लिया। मोटी हो जाओगी। लिसन अप, प्रेरणा है ना, उसे ना डिनर पे बुलाया है। डिनर पे? और शायद उसके फियांसे से मिलना होगा। ओके, सो एक्चुअली पहली बार मैं भी मिल रही हूँ उसे, तो अदरवाइज आई वुड हैव टेकन यू पक्का से। ओके, हाउ लॉन्ग विल यू टेक? I think I should back by 11. शायद है ये इत्तफाक ही, मगर शायद नहीं। तेरे मेरे दिल में कहीं। शुमा जी, ये पेंडेंट लाया था आपके लिए। So cute. दूर से कैसी प्यास है, यू तो मैं पीता था तेरी आँखों से रोज ही, यू तो मैं पीता था तेरी आँखों से रोज ही। थैंक यू। नो नो नो, थोड़ी सी हुई नहीं बरसात ये। पहले कभी भैया जी, वो एक तो बात हुई गई। बच्चे बड़े हो गए। ये देखें, ये वो पहली पिक्चर थी जो मैंने और आरती ने साथ में देखी थी। आज बिल्कुल वैसा ही देना है जैसा, कुछ भी अलग नहीं लग रहा है। आपको कैसा लग रहा है? मेरे लिए तो बहुत नया है। कमल के साथ हॉल में तो मैं गई थी, पर ऐसे नहीं, बस दोनों का साथ साथ बैठना था। तुम दोनों? दीदी जी, वो फ्लावर को छेड़ दे दो तो लड़का सड़क पे, यहाँ नीचे अभी रात ही को। ये थोड़ा घबरा गई, एका भाई भी यहाँ नहीं है तो अकेले घर जाने में डरी रही। हम कहे तो का ही रुकवाई दे, पूछा तो भैया बोले तो भी यहाँ रुक जा रात में, डरा करे तो। तो अब तुम इसकी केयर करोगे? अच्छा है, आज तो सबके पास कोई ना कोई है। ये गाना तुम्हारे भैया ने चलाया? जी। ये पहनेगी? मैंने कभी ट्राई नहीं की। तो
आज पहन के देख लीजिए। जहां देखो जब देखो मजल बनाता रहता है। जब देखो I'm back and the dinner with Prerna's fiance was a disaster. Oof, you can't even believe it. You know what? वो शादीशुदा है। He's married. और उसने बताया भी नहीं, bitch. Sorry. It's okay. So, she's in love with a married man, huh? Yeah, man. Don't even ask. उसे छोड़ना। दारू पीते हैं। तुमने खरीदी? प्रेरणा ने मंगवाई थी। जब तक ये आई तब तक दोनों जंगली बिल्लियों की तरह लड़ने लगे थे। वो जाने लगे तो मुझे लगा मैं ही लेके चलती हूँ, पी लेंगे दोनों। पीड़ क्यों गिनवा रहा है यार? ओए चलना ना, खाना खा लिया, मूड नहीं है। You're looking nice. Thank you. चलना। Cheers. आपने देखी है ये पिक्चर पहले? देखी है। यहाँ सोई जा आराम से, हम अपना बिस्तरा हुआ किचन में कर रहे हैं। चल लेट जा। ये चादर ओढ़ ली। Look at this guy. What is he doing? Look what she's wearing. Look at her costume. यार कैसे करते हैं ऐसे? इतनी सारी अंगूठियां पहनी है आपने? अब कैसे शर्मा रहे हो? हेलो, इजी इजी इजी, आर यू ओके? या मैं यहाँ बैठ जाऊं? डर लग रही है। Show me your hand. I'll try and see your lines. You have a very long life. मैं तुझे अच्छी नहीं लगती, तू हेट करती ना मुझे। हम ऐसा कब कहेगा जो इतना फालतू का सोचती है? मुझे बचाई क्यों? वो दोनों तो तेरी दोस्त है ना। अरे दोस्त है तो क्या कुछ भी करेंगे तुम्हारे साथ? ये नई लड़की कहाँ से मिल गई इसे? मूवी भी देख लेते हैं थोड़ी सी। Yeah, you can put your head. चल जाए यहां से, छुपेगा नहीं हमका। हमका पसंद नहीं सब। हे यू ओके? पूनम हे, क्या हुआ? Listen, it's okay. Relax.
It's okay. Listen, stop crying, please. क्या हो गया पूनम? इट्स ओके. पूनम पूनम लिसन टू मी. पूनम लिसन टू मी. इट्स ओके, रिलैक्स. पूनम यहां कह लेती है? चल जा यहां से. हमका देखने थे पहले. Are you okay? Poonam, तुम तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें ऑफिस ड्रॉप कर देता हूँ. Poonam, understand please, मैं तुम्हें ड्रॉप कर दूंगा ऑफिस अभी. कहाँ जा रहे हो तुम दोनों? ईका छोड़ने. अब तो चली जाएगी वो. तुम जाकर ब्रेकफास्ट बनाओ. जाओ जाओ बिहारी, ब्रेकफास्ट बनाओ. गुड मॉर्निंग अक्षय. गुड मॉर्निंग पापा. गुड मॉर्निंग मामा. गुड मॉर्निंग बेटा. कैसा रहा ट्रिप आप लोगों का? बहुत अच्छा था, मजा आ गया. थैंक्स टू यू. थैंक यू. अरे बिहारी, आज तू जल्दी आ गया. और ये फ्लावर भी जल्दी आ गई आज. क्यों भाई, जल्दी आना तो अच्छी बात है. वेरी गुड, कीप इट अप. प्यारी, ब्रेकफास्ट रेडी है? जी, जा रहे हैं करने. एक काम कर, मेरे और शुमा जी के लिए ब्रेकफास्ट बेडरूम में भेज देना, ठीक है? ऑमलेट बना देना. अक्षय, आई विल सी यू नाउ. बाय लियाल, गो फ्रेशन अप. गो फ्रेशन अप, ठीक है? या, चलिए. सुनो, मेरे लिए कॉफी बनाओ. तुम जाओ, बाद में आ जाना. आप तो सिर्फ काटे जा रहे हो, खा नहीं रहे हो. लो. कैसे शर्मा रहे हो. सॉरी पापा. पापा, आई एम लीविंग फॉर ऑफिस, आई विल सी यू इन द इवनिंग. बेटा, पूनम नहीं जा रही है. वो आज नहीं जाएगी. बाय डैड. बाय मॉम. पूनम, यू रेडी?
I'll drop you to office. No. I'll take the metro. दिल्ली से कुछ सामान लेना है. Bye guys. Bye बेटा. कहाँ रे बिहारी? कहाँ रहे रात भर? सालियस फुलवा के साथ. दिखा हमार खोपड़ी भन्ना है रही. मुंह ना लगी ज्यादा. अच्छा? तो आप किसी आई भी रहे हो? उस दिन लौंडिया का हाथ तो हमारे हाथ से ऐसे छुड़ाए में रहे जैसे उसका कन्यादान तो हार जिम में आन रहा. अरे कहे ना, हम कुछ और टेंशन में है. हमारे से ना खाई ज्यादा. ए ससुर आवाज रख नीचे. याद रखियो, दुश्मनी विद बीजा इज वेरी बैड नतीजा. तोहार पसली है ना, ओका मुरब्बा बनाई के ओ फ्लावर के मुंह में ठूस देबे. तुम चुप रहो बेजू, हमरी सुनो बे. तुम हम सब प्लान कर रखे. ए छोड़ो इसको, तुम बस ई बताओ हमरे साथ हो कि नहीं. सालब खोपड़ी में समझ नहीं आई. नौकरी में कान रगड़ रगड़ के सब गोला घिसे चुका है इसका. ठीक है भैया, जब हमका कोनो सरोकार ही नहीं तो चाहे ई बिल्डिंग हो या ऊ, हमार बिल्डिंग के चार दीवारी में घुसी बे तो हम कछु कर दे. याद रखी, कुछ कर दे बे. हाँ? का कर दे बे? और हम चुप बैठ बे. सर जी, वो हमका छुट्टी चाहिए. हमारे जीजा की टांग टूट गई और जोरू को ले भी जाए बेका है. इसकी जोरू का भाई? भाई तेरी तो शादी भी नहीं हुई है ना अभी तक. शादी छुटपन में हुई रही, अभी गौना हुई. अच्छा, कितनी बड़ी है? पिछले महीना 15 की हुई. 15 की? और तू 27 का बिहारी, बच्ची है अभी. देख लो शोमा जी, जमाना कैसे बदल गया. आजकल भी ऐसा होता है. कब आएगा? 4-5 दिन में आ जाएगा. ऐसे ऐसे चाहिए. अक्षय. हाँ पापा. पैसे ऐसे पड़े. हाँ. गिव 1000. ये लीजिए. ये ले. ठीक है, छुट्टा मिल जाते. अब छुट्टा भी मैं लाऊं बाजार से लेना. बाय गाइस. क्या बात है पूनम, इतनी जल्दी सोने जा रही है? मम्मा ऑफिस में बहुत हेक्टिक चल रहा है इसीलिए. बाय डैड. बाय, गुड नाइट. वैसे शोमा जी, मैं सोच रहा हूँ मैं भी आज जल्दी सो जाता हूँ, ठीक है ना? गुड नाइट अक्षय. गुड नाइट डैड. बाय बाय. स्लीप वेल. अक्षय मैं भी सोने जा रही हूँ, तुम भी सो जाओ बेटा. जी थोड़ी देर में. अनजाने बेईमाने रास्तों की गलियों में, भूल भुलैयों में ढूंढे है क्या? सपनों से लदी ये साली खिड़कियों में, इन्हें न जाने डटोले है क्या? रास्ते पे चलता है बन के मजनू, खुद को न जाने समझता है क्या? जान हथेली पे रख के पगला, ढूंढने चला इंसान में, बरसातों में वादियों में, बरसातों में जैसे पानी में भीगी तितलियां, पंख पसार के उड़ता है जैसे.
से करता बाजार में मस्तियाँ। बस्ती में किसकी तस्वीर ये, किसका है इसको इंतजार वहाँ। जान हथेली पे रख के बगला ढूंढने चला है वान यहाँ। What did you take? Tell me. That's none of your concern. What do you mean by none of my concern? Hmm? Poonam, listen to me, alright? You've been behaving mad. It was very safe, okay? Akshay, jo hona tha ho gaya na, leave my hand. Please, Poonam, no. Kya chahiye Akshay, tumhe? Just leave my hand! Because I've been wanting to talk to you for a long time. You've been avoiding me, damn it, you understand that? Akshay, just leave my hand, I said it. Poonam, you can't do this to me. Kyun apni seerat se jang lade? Kyun apni सीरत से जंग लड़े जिसका ना कोई है मोल यहाँ। जान हथेली पे रख के पगला ढूंढने चला भगवान यहाँ। शोमा जी, बात क्या है शोमा जी? हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई है सुनील जी। हम अपनी खुशियों में अपने बच्चों को बिल्कुल भूल गए। बात क्या है शोमा जी, मैं खुद समझा नहीं। दरअसल यहां आने से पहले मैंने पूनम के लिए एक लड़का देखा था। पूनम पूरी तरह से तैयार भी थी, लेकिन बस मेरी शादी की जिद के लिए अड़ी हुई थी। अब तो वो भी हो गई ना। मुझे ऐसा लगता है कि अब शायद सही वक्त आ गया है ना। वेल पूनम बेटा, तुम्हारी मम्मा और मैंने डिसाइड किया है कि तुम्हारे रिश्ते के लिए देर नहीं करनी चाहिए। अब तो तुम्हें भी सेटल होना है। मतलब यू मीन शादी पापा? ऑफ कोर्स अक्षय, और तुझे टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। अभी सिर्फ पूनम का नंबर है, राइट शोभा जी? जी। ये आपको क्या हो गया पापा, इतनी जल्दी क्या है? जल्दी कहाँ है बेटा, ये तो बहुत पहले हो जाना था, पर डिले हो गया। बट शादी किससे होगी? वो सब हो जाएगा। पूनम की मासी तो कब से जिद पकड़ के बैठी हुई है। बस पूनम एक बार हाँ कहे थे तो रिश्तों की तो कोई कमी नहीं है। वैसे ये सब पूनम को डिसाइड करने दो। क्यों बेटा, यू हैव समवन इन माइंड? क्या हो गया बेटा, कोई प्रॉब्लम? तो बेटा मैं मासी से बात करूं? Excuse me. आधा दे। मम्मा। हैं बोल। आपने मासी से बात की क्या? तू बता, रुक के बात करूं क्या?
नहीं, अगर थोड़ा जल्दी होता तो बेटर है। अब्रॉड हो लेगी भालो। किंतु तू तो अब्रॉड जीते चाश ना बाबू। माँ मैंने यहाँ सब देख लिया। इंडिया में जॉब ऑप्शंस भी कम है और नई कंपनी भी ऐसी है। सिसिली ठीक है। अच्छा मम्मा की देवड़ा की भाबचिस पूनम, अमित और माँ, तुझे क्या लगता है मुझे कुछ दिखाई नहीं पड़ता? मैंने कहा था ना तुझसे कि अपनी शादी में डिले मत कर। पता नहीं जवानी में तब कहाँ कोई ठोकर लग जाए। एक बार अमर कथा सुन बाबू। देख एक तो मौन शौक तो कर बाबू। तोर बियो है गेले ना, सब किछु ठीक हो जाबे। किंतु जा होय छे ना ओटा भूले जा बाबू। पूनम तुम्हें ऑफिस ड्रॉप कर दूं? नहीं, मैं चली जाऊंगी मेट्रो से। हाँ मामा। बेटा सुन, मैंने बात की है तेरी मासी से। एक लड़के के बारे में बताया उन्होंने। वैसे तो वो यूके में सेटल्ड है लेकिन अभी यहीं आया हुआ है। ठीक है मामा। तो कल संडे को ही बुला लूँ उन्हें? मामा नेटवर्क जा रहा है, मैं घर पहुँच के बात करती हूँ। ठीक है बेटा। आप क्यों शर्मा रहे हो? प्लीज हैव समथिंग। पूनम, ही इज भौमिक। हे, शर्मा रहे हैं, बात भी नहीं कर रहे हैं दोनों। लगता है हमारे सामने शर्म आ रही है इनको। एक काम करें, हम लोग अंदर चलते हैं। हाँ पूछ लो दीदी। ओरा एखाने बसुक ना, हमरा भीतरे जाई। एरा भीषण लज्जा करछे दीदी। चले चाय अंदर ले चलते हैं। हाँ हाँ। तुमरा कथा बोलो। श्योर। हमरा भीतरे जाच्छे। हाँ आइए आइए इधर दीदी। हाँ जी चलिए। हैव समथिंग। So you're okay with arranged marriages? And you're okay staying in abroad? Actually, I'm settling abroad. UK. You're shy, I must say. Like you're afraid of me. Oops. I'm sorry. I think we should be frank. I had 3 girlfriends, but not 2 kinds. You had any, by chance? Great. I guess I'm the lucky one. So you don't speak at all. That's cute. So you need to ask me anything. And you're sure you're happy with this marriage? Yes, I am. Wow, your voice is lovely too, huh? Great.
We should call them in, yeah? So? Sab kuch decide kar liya. Pretty fast, huh? I think you are Akshay, right? Yeah. You know, I've got some questions for you. Hope you don't mind. Yeah? Go ahead. After all, you are our brother. So tell me. You have like decided to marry a girl in, say, what, 15 seconds? And when she's not even interested in talking to you. Excuse me. Akshay, please. No, Poonam. I'm just trying to clarify some doubts here. Okay? You said you've got 3 girlfriends, right? And you very well believe that she's never got a man in her life. Or you just want to believe that. Akshay, what do you want, huh? I just want to prove here that you don't like him. Excuse me. Excuse me. That's right, dude. And you know what? Why should she go abroad and settle down in UK or anywhere else? Or kyun jaye yaar? Uska acha khasa job hai yahan pe. Akshay, you don't know what you're doing. Just leave. Please, just leave right now. Poonam, you don't know what you're doing here. You understand? Akshay? Kya baat hai? Huh? Why are you shouting? Baat kya hai? Huh? Tell me. पापा पूनम ही शादी नहीं करेगी। It's too early and too unplanned for her. अक्षय तुम मुझे मत बताओ मैं क्या करूँ क्या नहीं ठीक है? तो तुम मुझे बताओ ना क्या करना है? At least talk about it, God damn it! अक्षय hold it. कोई मुझे बताएगा कि बात क्या है? हाँ? अगर आज आपके घर का माहौल ठीक नहीं है तो फिर हम बाद में आए प्लीज मत आइए अगर बुलाना होगा तो हम फोन करके बुला लेंगे आपको ठीक है फिर नारंग साहब लगता है आपके घर में सब फैसले बच्चे ही लेते हैं चलो भौमिक बैनर्जी साहब आई एम रियली सॉरी रहने दीजिए कोई मुझे बताएगा कि यहाँ पे क्या चल रहा है हाँ व्हाट्स गोइंग ऑन पूनम मुझे तुमसे बात करनी है पूनम मैं बता दूँ दैट आई फॉलन फॉर यू आई डोंट फियर एनी डिफरेंट व्हाट पूनम शुमा जी पूनम शादी के बहाने से तुम सिचुएशन को अवॉइड नहीं कर सकती हो इफ यू आर देयर विद मी एट लीस्ट वी कैन मैनेज सिचुएशन प्लीज अंडरस्टैंड टॉक टू मी पूनम अक्षय तू क्या बकवास कर रहे वो तेरी बहन है पापा ये आपको लगता है मुझे नहीं ना पहले ना अब यू शट अप अक्षय शट अप पापा आई जस्ट तू जा यहां से पापा जस्ट जस्ट गेट अप अक्षय तू बाहर निकल जस्ट जस्ट गेट अप आपको पता था सॉरी आई एम रियली सॉरी ये सब मेरी गलती है मैं कुछ देख ही नहीं पाया पूनम मेरी बेटी है शुभा जी शी इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं उसकी जिंदगी ऐसे खराब होते हुए नहीं देख सकता आई विल गेट अ मैरिज वो तेरी बहन जैसी है यार शी इज लाइक योर सिस्टर हु डिसाइडेड दैट व्हाट डिसाइडेड इट्स फकिंग लॉ यार आई मीन तेरा बाप उसकी माँ का पति है यार ना तू बकवास बंद कर समझा ना अगर मेरा दिमाग खराब हो गया ना तो देख ले ठीक है इट्स योर लाइफ जैसा तुझे ठीक लगे यार आई वांट टू मीट हर आई वांट टू टॉक टू हर देख जो मर्जी आए कर लेकिन तू उसकी शादी नहीं रोक सकता क्योंकि वो यही चाहती है तुझे क्या पता वो क्या चाहती है क्या नहीं चाहती है यार और तेरे मॉरल एजेंडा मुझे मत सुना और तुझे प्रॉब्लम हो रहा है ना मैं यहाँ पे रह रहा हूँ सो आई कैन गो एंड स्टे समवेयर एल्स आल्सो ओके यू गेट दैट मेरे कहने का मतलब ये नहीं है यार आई एम सॉरी चिल मार ठीक है इट्स ओके देखते हैं देखता हूँ शायद कोई आया है हाय सूरी व्हाट्स अप आई एम गुड टू सी यू क्या चल रहा है Hey, hi. क्या चल रहा है? Hi, how are you? I am good. Just been a little busy. अक्षय, प्रेरणा एक हफ्ते से यहीं पर रह रही है. Hmm.
और उससे पहले तूने मुझे प्रपोज किया था साले, बताया नहीं उसे। So you broke up or something? With whom? पूनम ने बताया that you were in a relationship. तो उसने ये भी बताया होगा that he was married. And you know what, dude? I was okay. Till he wanted to screw me and also keep his wife, but more complications. That fuck started screwing my sister and still hoped to keep me in reserve. Chutia. So I finally kicked his ass and the end. That's about it. What's the big deal in it? I'm sorry. Nah, re, it's okay. At least meri behan to kuch na usse. He pays all our bills and the rent. It just I had to leave that fucking super flat. What a mess. Chalta hai. How's Poonam? Arey yaar, in dono ke ghar mein koi family issue chal raha hai. In fact, Akshay has walked out. क्या हो गया भाई बहन के बीच में? हाँ, कुछ खास नहीं यार, बस अंकल जी थोड़ा नाराज हैं अक्षय से, वो चलता रहता है ना, वन ऑफ दोज फादर थिंग्स। कोई तो रीजन होगा। आई सेंस समथिंग रियली फिशी। इट्स अ बिट पर्सनल। पर्सनल पर्सनल और ऑकवर्ड। अक्षय थिंक्स ही इज फॉलन फॉर पूनम एज इन रोमांटिकली, सो द फैमिली हैप्पीनेस इज स्क्रूड। प्रेरणा वो इसकी बहन है यार। लिसन, कैन यू हेल्प मी टू मीट हर वंस? क्यों, खुद नहीं मिल सकता? पूनम इज अवॉइडिंग हिम। ओ, तो बात यहाँ तक आ गई है। यू नो व्हाट, इट्स ओके, गिल्ट विल मत लेना। इट्स ऑल दैट लव इज ब्लाइंड एंड फीलिंग्स आर फकिंग क्रेजी। और तेरे को पता है, मुझे पहले से ही लगता था तेरे मन में उसके लिए कुछ है। अब कहेगा वो कैसे? दैट्स व्हाई दे कॉल मी अ बिच। डूड, I lost my virginity at 17 and tab se I've hooked up with 17 men. Experience counts, boss. Chal, karti hun tere liye kuch main. Hi. Hi. Hello. Kya zaruri kaam tha bhai itna? Badi busy hai. But fair darling, office mein to nahi thi jab call kiya. Koi aur kaam tha yaar. एक दोस्त आया जयपुर से, उसे मिलना था। फ्रेंड कौन है बता दे भाई। तू नहीं जानती, अपने काम से आया था। ओके, माय जॉब इज डन, आई विल सी यू गाइस लेटर। हाय। हाय। ऑल द बेस्ट। पूनम, ये जरूरी था। पूनम, यू हैव टू टॉक टू मी। टॉक अबाउट व्हाट अक्षय? अबाउट एवरीथिंग पूनम। पूनम, मेरे मन में जो था मैंने कह दिया ना। आई वांट टू नो व्हाट यू फील। यू नो व्हाट अक्षय, तुम ना बहुत ही इमैच्योर बिहेव कर रहे हो एंड यू रियली मेकिंग इट वेरी डिफिकल्ट फॉर मी नाउ। डिफिकल्ट? डिफिकल्ट टू एस्केप? पूनम, तुम भाग रही हो और जब तक चीजें क्लियर नहीं हो जाती ना, मैं ये होने नहीं दूंगा। तो तुम बताओ क्या करूं मैं? क्या करूं मैं? हां, व्हाट डू यू वांट मी टू डू? मेरे पास और कोई ऑप्शंस है? अरे लीव दैट फकिंग ऑप्शन, वो तुम मेरे पर छोड़ो। जस्ट टेल मी व्हाट डू यू फील। किस बारे में? किस बारे में? मेरी बारे में और किस बारे में? और उस रात जो हमारे बीच में हुआ वो? अक्षय, नथिंग हैपेंड, ओके? नथिंग हैपेंड। लिसन अक्षय, मैं जानती हूं तुम क्या सोचते हो, क्या फील करते हो, एंड आई रियली रिस्पेक्ट दैट, ओके? But we'll have to forget everything जो भी हुआ, we'll have to move on, yeah? Move on? And why should I move on? और ये क्या तरीका हुआ move on करने का? तो और क्या करें? और कोई options है हमारे पास, बोलो। Excuse me? Are you okay, Poonam? Hi. Everything's fine? Yeah, yeah. Now I get it. You're Kautuk, right? Yeah. ये कौन है? Listen, Kautuk, let's go. I'm her boyfriend. Let's just go now. Do I know you? Poonam, मुझे कुछ बात करनी है तुमसे। हाँ, छोड़ लड़की का। Poonam, मैं जानता हूँ मैं कौन हूँ। कौन है बे तू? कौन? अगर तुम यही चाहती हो तो यही होगा। कौतुक दिल्ली में है। कौन? वो जयपुर वाला? यहाँ? मैंने बुलाया है। उसके पेरेंट्स शादी के लिए तैयार है। आप और डैड एक बार उनसे मिल लोगे?
हाँ बेटा, हाँ, गुड नाइट. राह पे खड़े यादों के परिंदे, अब इनको जाना कहाँ. अपने भी उदास है, सपने भी निराश है, अब इनको जाना कहाँ. डाल पर बैठे सतरंगी ख्वाबों को लेकर चले थे कहीं, जाने कहां बादलों में कहीं छोटा सा कारवां खो गया. अब जाना का रोका फिक्स कर दिया है. तू घर आ जा बेटा. का कहीं जाई बेका? हाँ बिहारी बाबू, बीजा बिहारी. जाए बे कहाँ बाबू, एक तो जरा काम का मौका मिली, उसका छोटा मोटा तैयारी चालू है. मौका? हाँ. का चीज का मौका? का चीज का मौका, वो जो हमारा काम रहा और साला 2 साल पहले तक तोहरा भी चोरी चकारी और का. ए, चलना हमरा बुमत सुंग अपनी चाट. का हुआ? दुल्हनिया को लेने गए थे ना, है? का हुआ? जाते वक्त तो बहुत जोर का बात बोल के गए थे, है? कितना वाइग्रा खाए रहे फना फन के बिहारी. अरे भाग गए अपना आसिक के साथ. हम छोड़ब नहीं हूं का. अरे अरे तो क्या हुआ, वो तोहार फ्लावर जो है टांगे फैला. ए जा तो दिमाग ना घुमाई हमरा, बता दे तो का ये बताओ हम वो अपन साथ लेबे का कि नहीं. अरे का का में साथ लेबे? हाँ धंधा मा हम आना चाहिए. पलटी है विजय साला फिर से ही पाले में. लगता है नौकरी पानी डूंगे पर लात पड़ गई. बहन किसी का मजाल नहीं कि हमरा दाना पानी खिलाई. हम छोड़ दिया का नौकरी. तो काय बुझा दूसरे वाला 3 पर हमने बिल्डिंग वही चुना है तो हार मालिक वाला. अरे भाड़ में गवा मालिक, उका घर उकी चाकरी सबके सब अमीर जाते साले नाली के कीड़ा होई. बहन चोत तो फिर वेलकम. जीते रहो बेटा, सौभाग्यवती हो. बेचे थाको बाछा. अनेक अनेक धन्यवाद. प्रिया आपको भी मुबारक हो. जीत रहे बेटा, खुश रहे. खुश रहिए. अरे नहीं बेटा, इट्स ओके. सुनील जी. जी एक मिनट प्लीज. जी सुनील जी, आजकल 2-3 दिन के नोटिस पे रिश्तेदार कहाँ से आ पाते हैं, वो भी लंदन अमेरिका से. अगर आपको जल्दी नहीं पड़ी होती तो हम ग्रैंड सेलिब्रेशन कर सकते थे. खैर छोड़िए, लेकिन एक बात, शादी हमारा स्टाइल से होगी, यानी पूरो बंगाली मौते. ठीक है? जी बिल्कुल, जैसी आपकी मर्जी. अच्छा पूनम का एक भाई भी तो है ना, मतलब आपका बेटा. क्या नाम बताया था कौतुक ने? अक्षय. हाँ हाँ अक्षय, अक्षय.
कहीं नजर नहीं आ रहा है, बिजी है क्या? जी वो अपने किसी काम से बाहर के है, शादी तक आ जाएगा। अच्छा अच्छा जी। अरे पूनम बेटा एक मिनट आना। पूनम बेटा, कौतुक ने जो घड़ी बैंकॉक से भेजा था कैसा था वो? रियली नाइस। ओके अच्छा, यही घड़ी हम सारे गेस्टों को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे शादी में। ये किसका? अरे का करेगा, जल्दी करो ना, चैन ना बंद हो इनसे। काक मार चूतिया, चुप, थोड़ा काम देख ले। एंगेजमेंट तो हो गया जी। हाँ जी, अब शादी भी हो जाएगी। वेयर आर यू टेकिंग मी? आई विल शो यू समथिंग। दिस इज अच्छा, आओ चलो, ट्रस्ट मी। तो यहाँ पे भी तो बोल सकते हो ना, कोई कुछ नहीं बोलेगा। बेटा क्या हुआ? बंद करो ये ड्रामा। क्या बात हुई रही? तो साहब के यहां क्यों नहीं आई? मैं देखी तुझे पान दुकान में, बहुत आवाज चिल्लाई लेकिन तू सुनी नहीं। पूछते पूछते यहां आई मैं। ए, बार 2 साल में उसका बॉयफ्रेंड था, बाद में खुद उसने मुझे जयपुर से फोन करके यहां बुलाया। आज भी साला वही ड्रामा लगा के रखा है। यहां पर सबके दिमाग खराब है। माँ अलग शादी करती है, भाई अलग झगड़े करता है। नारंग साहब, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। तू यहां ही रुक, हम 2-3 घंटा मात। तू इतनी रात को कहां जाती? ये बात की तू फिक्र ना कर। ऐसे तो कोई बात नहीं है जो आप छुपा रहे हैं, कोई अफेयर शफेयर तो नहीं है कहीं? तू यहाँ रुक, हम आते हैं, हम पे भरोसा बा। यूं ही कोई बात होगी होगी भाई, हमें क्या पता। अगर लड़की का रिश्ता मंजूर नहीं था तो अब हमें पहले ही बता देते। जी ऐसी कोई बात नहीं है, रिश्ता तो मंजूर था तभी तो ये सब हुआ। सुनील जी एक बात सुनिए, परिष्कार करे जेनेरिन, यदि मेंटल प्रॉब्लम हो तो आप उसको इंतजाम कीजिए, इलाज कराइए। देखिए मैं आपसे माफी चाहता हूँ कि हमने आपको ये शादी के लिए यहाँ पे बुलाया, लेकिन जो मेरी फैमिली की प्रॉब्लम है वो मैं खुद सॉल्व कर लूंगा। आपको मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि क्या करना है और क्या नहीं, ठीक है? शोमा जी चलिए चलिए, ये आप ही रखिए। चलिए थोड़ा नीचे से मैं भी चलूं। आप तब तक कुछ खा लो। हाय पूनम। पूनम यू देयर? पूनम मैंने ऐसे ही फोन किया था। पूनम मुझे पता है कि तुम हो, आई नो दैट। पूनम प्लीज कुछ तो बोलो, प्लीज से समथिंग। पूनम आर यू ओके? पूनम आई वांट टू मीट यू। मिलोगी मुझसे वन लास्ट टाइम?
हेलो हेलो डॉक्टर वरुण कुमार। हाँ जी जी मैं बोल रहा हूँ, मुझे आपसे भी मिलना है। डॉक्टर साहब आप समझ नहीं रहे हो, मैं कुछ भी कर सकता हूँ। देखिए डॉक्टर साहब मैं 4 दिनों से सोया नहीं हूँ, आप कहें तो मैं ऊपर आ जाऊं। एक मिनट देखता हूं मैं आपको। क्या है डॉक्टर साहब? मैं सुनील नारंग हूँ सर, मैं वहां पीछे वाली सोसाइटी में रहता हूँ, ऊपर आ जाओ सर। आ जाओ। सेक्रेटरी साहब आए थे, पूरी सिगरेट पी गए, हमारे पास भी थी, पूरा पैकेट पी गए, साला कुत्ता। बीड़ी स्टैंडर्ड की नहीं बीड़ी। क्या तुझे पर्सनालिटी है तुम्हारा? साला कुकुर आदमी है तुम, एकदम कुकुर आदमी, साला शक्कर तुम्हारी मेंढक जैसी, हरामी साला, दांत देखो तुम्हारे। मॉम डैड सो गए? हाँ। तुम वापस कैसे जाओगी? चाबी है। इतनी देर लगा दी आपने, बहुत चिंता हो रही थी। खाना लगा दूं आपका? क्या क्या बात है, बहुत परेशान लग रहे हैं आप, बताइए ना। बोलिए ना, क्या बात है? तुम्हारी एंगेजमेंट थी ना, How was it? नहीं, वो टूट गई। टूट गई? क्यों? कौतुक, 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 प्लीज रुको ना, रुको। I'm sorry. Listen, I'm sorry, okay? I'm still not ready for it. पूनम, 2 साल हो गए हमारे रिलेशनशिप को। बॉयफ्रेंड हूँ मैं तुम्हारा। And I can't kiss you. I wasn't comfortable, Kautuk. और आसपास लोग भी थे यार। कौन था आसपास? कोई नहीं था। मैंने corner seats इसी ले ली थी। I'm not interested in watching this movie. लेकिन तुम जानते हो ना मुझे। There's something from inside that stops me, okay? I just need more time. That's it. Don't fool around me, Poonam. सीधे-सीधे बोल दो कि तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है। तुमको आज भी ये लगता है कि मैं तुम्हारे साथ सीरियस नहीं हूँ? ऐसा नहीं यार, तुम्हें पता है, it's not like that. It is like that. Our relationship is not natural. What is natural? What do you mean by natural? Huh? It's all about sex. All you need is my body, huh? Yes. Sometimes I do. I'm a man. Please understand. इसका मतलब तुम मेरी feelings कभी समझोगे नहीं, अब feelings? समझने कोशिश ही नहीं करोगे? क्या feelings? सुन, अगर तेरी feelings मेरा चूतिया कराने के लिए ना, तो बाहर में जा। He tried everything to get me back. Everything. But I didn't go back. Didn't feel like. फिर तुम दोस्त बने, उसके बाद पता ही नहीं चला क्या हुआ। I have no explanation. It's just that I always felt so comfortable around you. I could share everything with you, everything. I started trusting you too much. और अंदर ही अंदर I started liking you.
पता ही नहीं चला कब कैसे। पर तुम उसे भी तो मिस करती थी, उस रात भी। You wanted to see his pics. You know, Akshay, a girl's heart is not reasonable. I just wanted to see your reaction. कि तुम्हें कैसे लगता है ये जान के that I still miss him. It's fucking retarded. पर मैं अपने आप को संभाल ही नहीं पाई। और फिर भी तुम चाहती हो कि आफ्टर मैरिज तुम मुझसे दूर चली जाओ, आउट ऑफ माई लाइफ। आई कांट हर्ट मम्मा अक्षय, आई जस्ट डोंट नो व्हाट टू डू। राइट, और ये सब तुम मुझे एक बार भी बताना नहीं चाहती थी, नॉट इवन वंस। आई एम सॉरी। इट्स ओके। अक्षय, व्हाई डिड यू ब्रेक अप विद निकिता? ओह हाय, व्हाट आर यू डूइंग हियर? अंदर आके बताओ। या कम शो। You seem to be liking Mumbai, huh? Yeah, I mean, this place is really cool. I'm enjoying the job. It's really nice, yeah. कुछ ज़्यादा ही enjoy कर रही हो। बाकी चीज़ों के लिए time नहीं तुम्हारे पास? ऐसा नहीं अक्षय, come on. तो कैसा है? Tell me Nikita, कैसा है? मुझे भी तो पता चलना चाहिए ना। I think I'm still your boyfriend, right? Am I? Who the fuck is he? Whoa. I'm sorry, Nikki. I think I should leave. No. Hold on. It's okay. You know what? I should be just breaking up. So, you can join us. Seriously. Oh, it's okay, bro. You guys carry on with your breakup. I'd rather just grab a coffee. Shut the fuck up and just stand there. You get that? Don't create a scene, Akshay. I'm not creating a scene. You are creating a scene. I'm just playing along. Who the fuck are you? I'm Neil, bro. Just her friend. A friend who fucking sleeps with her? उसके बाद ना कहीं दिल लगा, ना माइंडसेट मैच हुआ। I developed a serious attitude problem towards working girls. ऐसे लगने लगा ये सब ऐसी होती है। Only before I met you. You know what, Poonam? You are a delicate mix of work, family, everything. अगर पहले मिली होती तो एक मिनट भी नहीं लगा था। आई डोंट नो, आई स्क्रूड इट अप। नो रे, आई स्क्रूड इट अप। Do you love me, Poonam? अच्छा छोड़ो, leave it. सब भूल जाओ, mom, dad, society, everything. I mean, just सोचो कि हम कहीं और मिले होते, किसी और तरीके से, और you know, साथ में school गए होते, as childhood friends, as buddies, and still you would have liked me. हमने बच्चों की खुशियों के लिए शादी की थी ना, अब उन्हीं की खुशियों के लिए सैक्रिफाइस भी कर सकते हैं ना। ये क्या कह रहे हो? तो ऐसा अब क्यों नहीं हो सकता पूनम? तुम जानते हो क्यों नहीं हो सकता अक्षय? पूनम, मैं जानता हूँ ये हो सकता है पूनम। ओके लिसन, आई हैव अनदर जॉब ऑफर फ्रॉम अब्रॉड। कैलिफोर्निया में हम जाकर साथ में रह सकते हैं। आई मीन वी कैन स्टे टुगेदर हैप्पीली। एक साथी को खोना कितना मुश्किल होता है। एक पूरा दौर अकेले ही काट चुका हूं मैं। आई कैन नॉट लीव मामा अलोन लाइक दिस अक्षय, प्लीज अंडरस्टैंड।
पूनम, दे आर हैप्पी विद ईच अदर, दे कैन टेक केयर ऑफ देमसेल्व्स, और क्या चाहिए? पूनम प्लीज कम विद मी. नो अक्षय, वील हैव टू लेट गो, वील हैव टू सैक्रिफाइस. सैक्रिफाइस? किसके लिए सैक्रिफाइस करें? बिकॉज़ आवर लव वाजंट प्योर अक्षय, इट वाज अ सिन. आप जी लोगी ना मेरे बिना? कैसी बातें कर रहे हो? क्या चाहिए? चल बे, चल चल. क्या है बैग में? क्या सामान इसमें? सिक्योरिटी, गार्ड, दिखाओ चोरी का सामान. सुनील, दरवाजा खोलिए. दरवाजा खोलिए प्लीज. सुनील, देखो साले क्या लेके जा रहे हैं. सिक्योरिटी, उठो उठो प्लीज. हाँ मामा, मामा मैं नीचे हूँ. आप बेटा जल्दी आ जाओ, तेरे मामा की तबीयत बहुत खराब है. बेटा जल्दी आ जाओ. हाँ बेटा, उन्होंने जीत की गोलियां खा ली है. बिहारी Dad!
Keep your eyes open, Akshay. मम्मी, हम नहीं पढ़ सकते बलाबा। हमसे भारी बात हुई क्या? दीदी, एक बात सुनेगी? मक से नारंग, अपने पूरे होशोवाज में बयान दर्ज करता हूं कि 23 फरवरी की रात मेरे निवास एक्सेल टावर्स सेक्टर 14 गुड़गांव के नजदीक तकरीबन रात को 12:50 पर दो शख्स मुझ पर चाकू से हमला करने के बाद चोरी का माल छोड़ के भाग गए, जिसे पुलिस द्वारा बरामद कर लिया गया है। उनके चेहरे ढके होने के कारण मैं उनकी शिनाख्त करने में असमर्थ हूँ। ठीक है जी, ये बयान जी आप जरा यहाँ पर दस्तखत कर दीजिए अपने। बेटा, तुमने पक्का कर लिया है कि तुम कहीं और शादी नहीं करोगी? बेटा, तुम्हें कैलिफोर्निया अभी क्यों जाना है? मॉम, जॉब ऑफर है और वो लोग ज़्यादा देर नहीं रुकेंगे। जब तुमने डिसाइड कर ही लिया है हम लोग को छोड़ के जाने का, तो क्या कर सकते हैं? कर सकते हैं डैड। तो जी, आप दोनों को शादी करनी है आपस में, है ना? जी हाँ, क्या बात है जी, क्या बात है। आपकी दोनों की तो शादी पहले भी आपस में हो चुकी है। Okay, wait. Let me switch on the camera. Arey, it's, I can see it rolling. It's rolling. Oh, you can. Hi. This is Poonam, and I am Akshay. Hi. Okay. So this is our beautiful home. Poonam, can you open the door, please? Yes, please. So this is our Narang's house, or वहाँ H Block 1601, which is a beautiful house. और यहाँ पे, oh, मम्मी जी, ये है हमारी पूज्य मम्मी जी, जो हमारे पूज्य पिताजी के लिए कॉफी लेके आए हैं। सारा मम्मी, so beautiful. Hi, Dad. How are you? हमारे पापा बहुत बिजी हैं पेपर पढ़ने में, पर क्या करें, मम्मी के सामने तो दे आर हैप्पीली इन अंडरवेयर। सो क्यूट ना, वेरी नाइस। अच्छा चलो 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 पूनम पूनम चलो चलो। ओके, हम आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट सदस्य बुलाने जा रहे हैं, हमारे परिवार के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है भाई। ओह, दे आर हियर। अच्छा, ये है हमारे बांके बिहारी और ये उनकी पुनावर रानी। जो भी हमने गेस्ट रूम में कन्वर्ट किया, ठीक है? ओके, बैक टू आवर रूम, नो डिस्टर्बेंस। What a beautiful bedroom, isn't it? ये मैंने सजाया है। Thank you, मुझे पता है। अब क्या है ना, जब से पूनम आई है तो मुझे थोड़ा सजावट करना पड़ता है, वरना you know, एक मिनट hold। This is the anniversary जब मैं पूनम से पहली बार मिला, और तब मैंने तो मुझे ऐसा लगा कि पूनम से बहुत पहले मिल जाना चाहिए था।
के है कमली की तार, दिल लड़ा के कमली की तार, मैनू इश्क जैसा पहुंच दिता, हंस दे पैने सारे लोग, सब कहते तू रोग है दिता, मेरा यार मना लो कोई मशवरा, हुण दस दो कोई, नच नच यार मनाउणा पेगा, मैं ता कंजरिया नी मैं कमलिया करता कमली हर सुर ओसदा, इस मर्ज दा दारू ना दिसदा, मैं उचिया नल संग लाइया, नैना बे परवाह दे नाल लड़ाया, हरे बाजार दे विच रोला है पाया, हर दर दा कुंडा गड़काया, मैं ता झलिया मैं कमली लोग सयाने कहंदे मैनू जक्की सारे, ताने देंदे लोग सयाने कहंदे मैनू जक्की सारे, मेरा राजा तकते हजारे, मैं तो जाना उदे द्वारे, अरे देखो नी की कर गया माही, लेंदे ही दिल हो गया राही, मैनू देवो उस वल्ला ही, मैं ता यार दिया नी मैं कमलिया।